अब यूं देखो मैं दरोगा साहब रोकत रहे कि रुको भैया रुको, कहाँ भागे जाता हो। और इस सब ने बजरंग दल के कार्यकर्ता का करीम पुतले का सजावट है, धजावत है, जिहादियों का पुतला बताया जा रहा है। इनको सजा धजा करके बढ़िया भैया मोटा तगड़ा करके ओके बाबा भैया आग लगा दिया था। फिर सरकन पाले के भागे लागत है। दरोगा साहब बेचारे रोकत रह गए और जैसे भैया दरोगा साहब रोके ओके बात हो देख लो, लाता इलाज सब जने मिल करके बेचारे पुतले का कचूमर निकाल दिया और सूद के लाल कर दिया। देखो भैया पुतले का तो कबाड़ा हो गई। देखो लाता इलाज भैया सूद दीन बेचारे दरोगा साहब रोकत रहे और बजरंग दल के कार्यकर्ता बहुत गुस्सा ने। देखो भैया प्रदेश बाराबंकी जिले पटेल तिराहे के पास का, जहां पर देख लो भैया बजरंग दल के कार्यकर्ताओं द्वारा सड़कों पर बैठ करके नारेबाजी की गई और भैया जिहादियों के खिलाफ मुर्दाबाद के नारे लगाए गए। अब इनका कहना कि देखो भैया हरियाणा में जो प्रदर्शन हुआ, जो हिंसा हुई, इसको लेकर के हम लोग पुतला फूक रहे थे। देखो भैया सड़कों पर पुतला फूकत रहे। डीएम साहब का ज्ञापन भी दिन है, कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। इस दौरान भैया विश्व हिंदू परिषद के जिलाध्यक्ष ब्रजेश वैश्य भी दिख रहे थे, दयाशंकर दीक्षित रहे, उनके साथ भैया राजेंद्र भी रहे और भैया विनय वर्मा भी रहे। बहुत लोग उपस्थित रहे। हमने कहा आपको बता दें, पर फिलहाल अगली खबर देख लेते हैं। बाकी आपकी कार्यक्रम कीजिएगा। दरोगा साहब दौड़ते रहेंगे, इस सब जने भैया दौड़ा करके पुतला फूक दिए। अब यू देखो बाराबंकी जिले के हैदरगढ़ रेलवे स्टेशन के पास चाची मौसी सब जने बैठी पड़ी रहे। अब भैया किसान नेता जिनका नाम बताया जा रहा है ठाकुर रामचंद्र सिंह, ये बहुत गुस्साने हुए कि देखो भैया हम लोग लगातार यहाँ पर धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन हैदरगढ़ के पास कोई ट्रेनें नहीं रुकती, जबकि सांसद से लेकर के नेता मंत्री सबको ज्ञापन भेजा जा चुका है। उसके बावजूद तो यहाँ पर ट्रेन नहीं रुकती है। तो यही खातिर कल ये लोग भैया जो है, कल बृहस्पति है शायद, हाँ तो कल भैया बृहस्पति का लोग ट्रैक जाम कर सकते हैं। इन सब का कहना है, रामचंद्र सिंह का कहना है, जो कि किसान नेता है। हमने कहा तनिक आपको बता दें कि प्रशासन तनिक अलर्ट हो जाए भैया हैदरगढ़ का और तनिक ध्यान दे, ये किसान नेता लोग जो हैं रेलवे ट्रैक जाम कर सकते हैं, तो तनिक अलर्ट हो जाए। बाकी आपकी कार्यक्रम कीजिएगा। अगली खबर देख लेते हैं।